आप लोग तो साइलेंसर लगे हुए के साउंड तो सुने हैं बाइक में लगता है तो, और साइलेंसर जब गाड़ी का एग्जॉस्ट खुल जाता है तो कैसे साउंड आता है कभी सुने हैं? और नहीं सुने तो सुनाते हैं कैसा आवाज आता है इसमें। इसका साइलेंसर खोल दिए, इसके बाद इंजन का साउंड सुनाते हैं कैसा आवाज आता है इसमें। इसका साउंड सुन लिया।